हेलो दोस्तों, मैं राजेश वर्मा। आप देख रहे हैं रियल सर्विस यूट्यूब चैनल। दोस्तों, वॉशिंग मशीन को हम जैसे ही बिजली की बोर्ड में पावर दे रहे हैं, लेकिन यहाँ पर वॉशिंग मशीन जो है चालू नहीं हो पा रही है। तो हम इस वीडियो में गाइड करेंगे कि वॉशिंग मशीन की प्रॉब्लम को कैसे हम बहुत सरल तरीके से पहचान सकेंगे और उसको रिपेयर भी कर सकेंगे। तो चलिए दोस्तों, हम इस वीडियो को आगे देखते हैं। हमारे इस वीडियो को पूरा देखेंगे तो हम अगर वॉशिंग मशीन बिल्कुल चालू नहीं हो पा रही है, उस प्रॉब्लम को बहुत सरल और आसान तरीके से हम सॉल्व कर सकेंगे। दोस्तों, अगर वॉशिंग मशीन नहीं चल रही है तो फर्स्ट स्टेप आती है कि हम जिस बोर्ड पर वॉशिंग मशीन की ये जो प्लग को लगा कर रखे हैं, सबसे पहले हम उस बोर्ड को चेक करेंगे कि बोर्ड में बराबर सप्लाई आ रही है या नहीं। उस बोर्ड से हम किसी और चीज को चलाकर देखते हैं कि क्या हमारी जो वॉशिंग मशीन जिस बोर्ड पर चल रही है, बोर्ड तो खराब नहीं हो गई। इसलिए हम सबसे पहले उस बोर्ड पर कोई और चीजों को चलाकर देखेंगे। दोस्तों, बोर्ड अगर बहुत अच्छा है, ठीक है, उसमें बराबर पावर आ रही है, तो दूसरे स्टेप हम देखते हैं वॉशिंग मशीन की जो केबल है, केबल में अगर प्लग लगी है तो यहाँ पर कुछ वायर्स होती है, उसको चेक करते हैं शायद यहाँ से कुछ वायर कहीं से जली तो नहीं है। दोस्तों, तीसरा स्टेप में हम देखते हैं वॉशिंग मशीन की ये जो केबल है, इसको बीच से कहीं से चूहे ने तो नहीं काट दिया। और यहाँ पर भी देखते हैं कि केबल ठीक है। तो तीसरी स्टेप में हम देखेंगे कि वॉशिंग मशीन की ये जो पीछे कवर लगी है, इसकी में जो स्क्रू लगी होती है उसे हमें निकाल लेनी है। और उसके बाद यहाँ पर हम खोलकर चेक करेंगे। चेक करने के बाद यहाँ पर हम चेक करेंगे कि इसकी जो वायरिंग्स होती है उसको कई बार चूहे ने वायर्स वगैरह को काट दिया रहता है, जिसे हम बहुत सिंपल और आसान तरीके से कलर मिलाकर वायरिंग करते हैं, तो हम बिल्कुल सरल तरीके से अपनी वॉशिंग मशीन को बना पाएंगे, चेक कर पाएंगे। तो यहाँ पर हम देखते हैं कि कोई भी वायर को यहाँ से मान लो अगर नहीं काटी है, तो लास्ट ऑप्शन बचती है ये वाला पार्ट। ये वाली पार्ट को हम खोलने के लिए यहाँ से रस्सी को सबसे पहले अलग करेंगे, तब जाके इसकी स्क्रू को निकालेंगे तो ये ऊपर वाली पार्ट निकल जाएगी। दोस्तों, लास्ट ऑप्शन जो होती है वॉशिंग मशीन की, यहाँ पर पैनल के ऊपर वाली, यहाँ पे हम चेक करते हैं तो कई बार जो चूहा पैनल के ऊपर में आकर कई बार इसके अंदर से टाइमर के पास से वायरिंग को कट कर देती है, और इसमें ज़्यादा दिमाग लगाने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। अगर दो वायर कटी है तो उसको सेम कलर से कलर मिलाकर हमें वायर को ज्वाइंट करनी है, जिससे हम बहुत सरल और आसान तरीके से अगर वॉशिंग मशीन नहीं चल पा रही है, इसकी प्रॉब्लम को हम सॉल्व कर सकते हैं। दोस्तों, हमने इस वीडियो में सिंपल आइडिया बताया है कि कहाँ पर क्या क्या फॉल्ट आ सकती है, और अगर इसकी वायर को चूहे ने बिल्कुल काट दिया है तो हमें इस कलर से कलर मिलाकर इसके वायर को वायरिंग करनी है। और इस तरह से बहुत सरल तरीके से हम अगर वॉशिंग मशीन चालू नहीं हो पा रही है, उस प्रॉब्लम को हम सॉल्व कर सकते हैं। दोस्तों, हमारी ये आइडिया आपको पसंद आए तो लाइक ज़रूर कीजिएगा और अपनों के साथ शेयर कीजिएगा। हम फिर मिलेंगे वॉशिंग मशीन से जुड़ी एक नई जानकारी में।